बोर्ड का स्विच आता है इस तरीके से, इलेक्ट्रिकल स्विच जो होता है कभी इसको ख़राब हो जाता है तो आप इसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से फ्री हो गया है। कभी कभी दोस्तों क्या होता है कि हमारा जो दोस्तों यहाँ पर ये दोस्तों जो स्विच है वो हमारा काम नहीं करता है। जैसे यहाँ देखिए, जैसे मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ ये हमारा डोरबेल की तरह काम कर रहा है। जो हमारा वेल स्विच आता है उस तरीके से काम कर रहा है। अब इसको हम टेस्ट करेंगे मल्टीमीटर की मदद से। तो मल्टीमीटर को हमने बजर के मोड में सेट कर दिया हूँ, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर इसको चेक करते हैं। देखिए कोई भी रीडिंग वगैरह नहीं आ रहा है। जैसे इसको मैं प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर भी नहीं आ रहा है। यहाँ पर एक बार दिखा दूँ, देखिए देखिए नहीं आ रहा है। नहीं, यहाँ देखिए यहाँ से हिल डुल रहा है भी ये हमारा। और यहाँ देखिए इस तरीके से बीप साउंड आ रहा है, लेकिन यहाँ पर नहीं आ रहा है। देखिए देखिए इतना ज़्यादा प्रेस कर रहा हूँ तब कुछ जगह कुछ ही रीडिंग आ रहा है, वो भी सही नहीं आ रहा। तो आपके पास कोई भी दोस्तों ख़राब स्विच पड़ा है तो आप अपने घर पर इसको सही कर सकते हैं। तो यहाँ सबसे पहले यहाँ से दोनों स्क्रू की यहाँ से जो पेच वगैरह लगाया गया है इसको आपको खोल लेना है। इस तरीके से देखिए, इस तरीके से हमने खोल लिया। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एक में हमारा यहाँ पर पेच वगैरह नहीं लगाया रहता है, एक में लगा रहता है। जैसे यहाँ पर देखिए, तो आपको इसको खोलना है। अब कैसे खोलना है, आप यहाँ पर सबसे पहले आप छोटा सा टेस्टर वगैरह ले करके इस तरीके से खोलेंगे तो देखिए थोड़ा सा एक टाइट रहता है। तो यहाँ से टेस्टर की मदद से आपको खोलना है। तो यहाँ से देखिए इस तरीके से तो इससे नहीं खुल रहा है क्योंकि बहुत ही टाइटली वगैरह है। चलिए यहाँ पर मैं इसको सबसे पहले ओपन कर लेता हूँ। मैंने इसको ढीला कर दिया। अब दोस्तों ये आसान तरीके से यहाँ से निकल जाएगा। जैसे यहाँ पर मैं आपको लाइव यहाँ पर निकाल करके दिखाता हूँ। ये देखिए इस तरीके से निकल गया। एक चीज़ का ध्यान देना है, जैसे आप निकाल रहे हैं वैसे ही दोस्तों सेम आपको यहाँ पर इसको लगाना है। देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमने निकाल दिया और यहाँ पर देखिए इसी में दोस्तों लगा था। तो इस तरीके से ही दोस्तों आपको इसको लगाना है जिससे यहाँ पर है। अब यहाँ पर देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा कार्बन वगैरह है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस तरीके से देखिए स्विच हमारा काम कर रहा है तो यहाँ से इसको कार्बन को साफ़ करेंगे। इस तरीके से आपको कार्बन को साफ़ कर लेना है दोस्तों, जैसे हम कर रहे हैं। देखिए बिल्कुल चमका देना है आपको। तो आप फाइल वगैरह है तो आप अच्छे तरीके से क्लीन कर सकते हैं। फ़िलहाल मेरे पास नहीं है तो यहाँ पर मैं इसी से क्लीन कर लूँगा। जैसे कर रहा हूँ पूरी के पूरे दोस्तों आपको चमका देना अच्छे तरीके से, कार्बन वगैरह इसमें ना दिखे। कार्बन रहेगा तो दोस्तों काम नहीं करेगा। तो इस तरीके से जैसे मैंने बता रहा हूँ आप वैसे ही करना है। जैसे यहाँ देखिए पूरे जैसे मैंने इसको चमका दिया। अगर आप अंदर साइड देखें तो यहाँ पर भी कार्बन वगैरह है, तो यहाँ पर भी अच्छे तरीके से इसको क्लीन कर लेना है। तो मामूली सा उसको फॉल्ट आता है तो आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर अच्छे तरीके से आपको क्लीन करना है। इसमें जंग वगैरह लगा है तो आप फाइल वगैरह मदद से आप इसको साफ कर लें। पूरी की पूरी उसको एक चमकना चाहिए तभी उसको जा कर के हमारा स्विच जो काम करेगा। तो यहाँ देखिए बिल्कुल फ्रेश तरीके से मैंने यहाँ पर दोनों को यहाँ पर क्लीन कर लिया। अब यहाँ पर आसान तरीके से ऐसे करके लग जाएगा। लगाने से पहले क्या करना है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर इसको भी ऐसे ही सेट कर लेना है। सेट करने के बाद तो इसको भी देखना है कैसे लगाना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से करने के बाद यहाँ पर इसको लगाना है। देखिए जैसे निकाले थे सेम दोस्तों उसी तरह से आपको लगाना भी है यहाँ पर। तो इस तरीके से आप चिमटी वगैरह की मदद से आप इसको सेट वगैरह करके यहाँ पर इसको अच्छे तरीके से फिक्स कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पर इसको लगा लिया। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं तो यहाँ पर दोनों नट को यहाँ पर इस तरीके से फंसा लेता हूँ। तो बहुत ही दोस्तों मामूली से फॉल्ट आता है तो आप उसको रिपेयर कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैंने रिपेयर किया। अब इसको हम चेक कर लेते हैं कि यह काम कर रहा है कि नहीं।
यहाँ पर हमारा बजर मोड है, जिससे आप देख सकते हैं। यहाँ पर चेक करते हैं तो एक को हम यहीं पर लगा लेते हैं और दूसरे को यहाँ पर लगा लेते हैं। देखिए अभी मैं स्विच को ऑन करता हूँ, देखिए बीप साउंड आ रहा है, यहाँ पर नहीं आ रहा है। देखिए इस तरीके से काम करने लगा। तो यहाँ पर है ना, यहाँ पर देखिए तुरंत ही दोस्तों काम कर रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए जो स्विच है बिल्कुल सही तरीके से हमारा वर्क करने लगा। तो आप दोस्तों कोई भी इलेक्ट्रिकल स्विच खराब पड़ा है तो आप उसका कार्बन वगैरह साफ करके अच्छे से फिक्स करके आप दोस्तों यहाँ पर फिर से उसको आप चालू कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको छोटी सी वीडियो पसंद है दोस्तों। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।